السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی اور منتظم ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. معزز سامعین اکرام، آج انشاءاللہ تعالی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 190 سے کلاس رہے گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں، یعنی قرآن کو خود قرآن کی روح سے، قرآن کو صحیح احادیث سے اور قرآن کو اس طرح سمجھنے جس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اور صحابہ نے سمجھا، اس پہ غور و فکر کیا، ایمان لایا اور عمل کیا، اے خالق مالک، اسی طرح ہمیں بھی اسے سمجھنے، اس پہ غور فکر کرنے اور ایمان لانے کی توفیق، آمین یا رب العالمین. لفظی ترجمے پہ غور کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے، اے اللہ تو ہمیں شیطان سے بچا لے، شیطان کے مکر و فریب سے بچا لے کہ وہ تیرے کلام سے ہمیں دور کر دے، تیرے دین سے ہمیں دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. اس عظیم کام کو ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام سے شروع کرتے ہیں جو بڑا مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. لفظی ترجمے کے اوپر غور کریں. سورہ آل عمران آیت نمبر 190، ان فی خلق السماوات والارض، ان بے شک فی خلق کی تخلیق میں، پیدا کرنے میں، تخلیق میں، سماوات آسمان کی، والارض اور زمین کی، یعنی آسمان کی تخلیق میں اور زمین کی تخلیق میں، واختلاف اللیل، واختلافی اور اختلاف میں، لیل رات کے، والنہار اور دن کے، دن اور رات کے اختلاف میں، لآیات البتہ نشانیاں ہیں، لأولی الالباب عقل والوں کے لیے. اس کائنات کے اندر، یعنی آسمان اور زمین اور اس کے درمیان جو چیزیں ہیں، یہ آیات ہیں، یہ نشانیاں ہیں. نشانیاں کیا ہے؟ یہ اللہ کی پہچان کی نشانیاں ہیں. تو اللہ کی آیتوں کے ذریعے سے، اللہ کی نشانیوں کے ذریعے سے بندہ اللہ کو پہچانتا ہے. لیکن کون؟ جو عقل والے ہیں. لآیات البتہ نشانیاں، لأولی الالباب عقل والوں کے لیے. اب جب یہ اللہ رب العزت کی معرفت اللہ کی مخلوق کو دیکھ کر کے حاصل کر لیتے ہیں، اللہ کو پہچان لیتے ہیں، تو ان عقل والوں کی پھر صفات اللہ رب العزت بتاتا ہے. الذین، وہ جو، یذکرون، یاد کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ کو یاد کرتے ہیں، قیاماً کھڑے، وقعوداً اور بیٹھے، وعلی جنوبہم اور اپنے پہلوؤں پر. انسان کی تینوں کنڈیشن کو یہاں پہ ذکر کر دیا گیا، یا تو انسان کھڑا ہوتا ہے، یا بیٹھا ہوتا ہے، یا لیٹا ہوتا ہے. تو یہ تینوں حالت میں اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں، کیونکہ وہ پہچان لیے ہوتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی. ویتفکرون، اور وہ غور و فکر کرتے ہیں، وہ تدبر کرتے ہیں، فی خلقی، تخلیق میں، اللہ رب العزت کی تخلیق میں، اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزوں میں، سماوات آسمان میں، والارض اور زمین میں. تو آسمان اور زمین کی چیزوں میں وہ غور و فکر کرتے ہیں، وہ تدبر کرتے ہیں، اور یہ تدبر کا نتیجہ کیا ہوا کہ وہ چیخ پڑتے ہیں، وہ پکار اٹھتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، ما نہیں، خلقتا، پیدا کیا تو نے، حاضہ، یہ سب، باطلا، بے مقصد. اے اللہ، یہ سب تو نے بے مقصد پیدا نہیں کیا، یعنی یہ ساری چیز کی پیدائش کا مقصد انسان کے فائدے کے لیے، انسان کے لیے. تو انسان کو بھی اللہ رب العزت نے بے مقصد پیدا نہیں کیا، اور انسان کو جس مقصد سے پیدا کیا ہے، اگر اس نے وہ مقصد کو پورا نہ کیا تو پھر انجام ہے، اور اگر پورا کر لیا تو بھی انجام ہے، اچھا یا برا انجام. سبحانک، تو پاک ہے پروردگار، تو ہر عیب سے پاک. فقنا، پس بچا لے مجھے، فقنا، پس تو بچا لے مجھے، عذاب، عذاب سے، نار، آگ کے عذاب سے. یعنی یہ دنیا بے مقصد پیدا نہیں کیا، کتو انسان کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، اور مقصد کے بعد نتیجہ ہے، تو اس نتیجے میں اے پروردگار تو آگ سے بچا لے. ربنا، اے ہمارے پروردگار، انکا، بے شک تو، من، جسے، تدخلی، تو داخل کر دے گا، النار، آگ میں، فقط، پس تحقیق، اخزیتہو، رسوا کر دیا تو نے اسے، وما، اور نہیں، للظالمین، ظالموں کے لیے، من انصار، کوئی مددگار.
ए अल्लाह तुझे जिसे आग में दाखिल कर दिया उसके लिए फिर कोई मददगार नहीं। रब्बना ए हमारे परवरदिगार, इन्नना बेशक हम, समेना सुना हमने, मुनादी एक पुकारने वाले की, एक पुकारने वाले को हमने सुना, एक दाई को हमने सुना, एक दावत देने वाले को हमने सुना, एक पुकारने वाले को हमने सुना। युनादी कि वो पुकार रहा था, वो निदा दे रहा था, वो पुकार रहा था। लिल ईमान किसके तरफ पुकार रहा था, ईमान की तरफ पुकार रहा। ईमान यकीन आस्था विश्वास, किस चीज के यकीन की तरफ वो बुला रहा था। लिल ईमान अन के आमेनु ईमान ले आओ, बेरब्बिकुम अपने परवरदिगार की तरफ, अपने परवरदिगार पर ईमान लाओ। पहले परवरदिगार का तारुफ कराया गया आसमान और जमीन के ऊपर गौर फिक्र करवा के, और अब दावत का अंदाज कि एक दाई, यहाँ पे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद हैं, कि उन्होंने निदा लगाई, उन्होंने दावत दी, और दावत किस चीज की दी कि तुम अपने परवरदिगार, तुम्हारा जो परवरदिगार है तुम उसके तरफ ईमान। तफसीर में उसको हम समझेंगे। फआमना तो मैं ईमान ले आया। अब वो दुआ में क्या कर रहा है, अपना वसीला लगा रहा है, अपने ईमान का, अपनी तौहीद का वसीला। तो ए परवरदिगार मैं ईमान ले आया। फआमना तो ईमान ले आए हम। रब्बना ए हमारे परवरदिगार, फाग़फिर लना बस तू बख्श दे हमारे लिए। ए अल्लाह हम ईमान ले आए तुझ पर, ए अल्लाह 360 का हमने इनकार कर दिया। ए अल्लाह करने वाली जात, देने वाली हर किस्म की हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई के लिए हमने तुझे कबूल कर लिया आका। हमने तुझ पर ईमान ला लिया तेरी वहदानियत पर, तेरे रब होने पर, तेरी इबादत पर, तेरी जात पर। रब्बना फाग़फिर लना बस तू बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को, जुनू बना हमारे गुनाहों को, वकफिर और दूर कर दे अन्ना हमसे सैयाते ना हमारी बुराइयों को, तू हमसे दूर। गुनाह की माफी मांग रहे हैं और अपनी लाचारगी की बता रहा है वो बंदा कि मेरे अंदर जो बुराइयां हैं, जो आदतें हैं, ये आकर तू उसे निकाल। वतवफ्फना और फौत कर हमें मा साथ अबरार नेक लोगों की। अब इसकी जिंदगी और मौत दोनों में इसकी ख्वाहिश है। मौत मरना नेक लोगों के साथ कौन चाहेगा, जो नेक लोगों के साथ जीना चाहता है। तो इसका जीना और मरना ये आखिर, और इसका इसका एम जो है वो खात्मे पर है, इसकी सोच खात्मे पर है, क्योंकि जिसका खात्मा बेहतर हो गया वो कामयाब हो गया, नतीजा खात्मे पर होता है। तो ये अपने नतीजे की फिक्र कर रहा है, कह रहा है अल्लाह रब्बुल इज्जत से, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे, मैंने तौहीद को कबूल कर लिया, तेरे ईमान को कबूल कर लिया, तेरी निदा, तेरे नबी की निदा पर मैंने लबैक कह दिया। ए अल्लाह तू मेरे गुनाहों को माफ कर दे, मेरे अंदर से बुराइयों को निकाल दे आका, और तू फौत कर मुझे साथ नेक लोगों की, और मेरा अंजाम नेक लोगों के साथ कर दे। रब्बना ए हमारे परवरदिगार, ए हमारे रब, वअतना और दे हमें मा जो, वअतना वादा किया तूने हमसे और अपने रसूलों से, तूने जो वादा किया किताबों के जरिए, आसमानी वही के जरिए, अंबिया के जरिए जो तूने वादा किया। वला और ना तुख्ज़िना और तू रुस्वा कर हमें, यौमा दिन क्यामा क्यामत के दिन, और तू क्यामत के दिन हमें रुस्वा न कर। हमारी सोच क्या होती है कि हम दुनिया में रुस्वा ना हो, लेकिन ये बंदे की सोच होती है कि अल्लाह तू आखिरत में हमें रुस्वा ना कर। इन्नका बेशक तू, लतुखलिफुल मियाद, लतुखलिफु नहीं तो खिलाफ करता, मियाद वादे के, तू जो अपना वादा है तेरा तू उसके खिलाफ नहीं करता। वस्तजाबा तो दुआ कबूल कर ली, लहुम उनके लिए, रब्बुहुम उनके रब ने। सूरह आले इमरान का इख्तिताम भी दुआ पर हो रहा है, और इख्तिताम में गौर व फिक्र की दावत दी। अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया, आए तफसीर की तरफ, आयत नंबर 190, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्द, बेशक आसमानों और जमीन की पैदाइश, वख्तिलाफ लैल वन नहार, और दिन और रात के आने जाने, इख्तिलाफ दिल और रात के आने जाने, लआयात, ये एक आयत है, आयत यानी निशानी है, किसके लिए, लिउलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए, यानी गौर व फिक्र की दावत दी जा रही कि अल्लाह सुब्हान तआला बंदों से शिकवा भी करता है। एक जगह शिकवा किया कि जमीन और आसमान की कितनी ही निशानियां हैं लेकिन लोग गौर फिक्र नहीं करते। जैसे आप देख सकते हैं सूरह यूसुफ आयत नंबर 105 और 106 में अल्लाह फरमाता है, और आसमान व जमीन में बहुत सी निशानियां हैं, मतलब आसमान और जमीन के अंदर अल्लाह सुभान व तआला को पहचानने के लिए, अल्लाह की मार्फत हासिल करने के लिए, अल्लाह के यकीन को पैदा कर लेने के लिए बहुत सी निशानियां थी, लेकिन इन निशानियों को देख करके ये कतरा जाते हैं। अल्लाह फरमाता है, और यही शिकवा है अल्लाह रब्बुल इज्जत, यानी हमें इन निशानियों को देख करके कतराना नहीं है, उस पर गौर फिक्र करना। अल्लाह फरमाता है, और आसमान और जमीन में बहुत सी निशानियां हैं जिन पर ये गुजरते हैं, मतलब ये देखते हैं, गुजरते हैं वहां से, और उनसे एराज करते हैं, उसको नजरअंदाज कर देते, उसके ऊपर गौर फिक्र नहीं करते, और ये अक्सर अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। क्यों आ गई ये बात यहाँ पर, और अक्सर ये अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, क्योंकि जो
इन चीजों पर गौर फिक्र कर लेगा वो अल्लाह की मार्फत हासिल, वो जान लेगा, वो पहचान लेगा। और आगे अल्लाह फरमाता है मगर इसके साथ शिर्क करते हैं, और ये अक्सर अल्लाह पर ईमान नहीं रखते मगर अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं। जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखेगा वो शिर्क करेगा। आयत की तरफ वापस, बेशक आसमान और जमीन की पैदाइश। अब आसमान की तरफ अगर हम गौर करें तो उसकी बुलंदी को देखें हम, उसकी ऊंचाई को, कि कितना ऊंचा आसमान अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया हमारे ऊपर छत, और इसकी लंबाई और चौड़ाई, और फिर उसके बावजूद ये बगैर किसी सपोर्ट के खड़ा हुआ है। अल्लाह ने कुरान में और भी मकाम पर फरमाया कि तुम आसमान की तरफ नहीं देखते, क्या तुम्हें उसमें कोई दरार नजर आती है? तुम निगाह दौड़ाओ, तुम बार बार निगाह डालो, यानी बार बार टेलीस्कोप बनाओ और देखो, निगाहें थकी हुई आएंगी, यानी अल्लाह की बनाई हुई चीज में तुम कोई नुक्स नहीं निकाल सको। और आसमान के नीचे जो खला है, उसकी जो वसात है, स्पेस है, उस स्पेस के बारे में क्या ख्याल है कि जिसमें हजारों सैयारे गर्दिश कर रहे हैं, और उन सैयारों के कई झुंड, कई गैलेक्सियां, और उन गैलेक्सियों की भी तादाद हमारा साइंस नहीं गिन सकता, हमारा इल्म नहीं गिन सकता कि उन झुंडों की कितनी तादाद है, और वो सब झुंड बिन करके भी कोई झुंड बन रहे हैं, और इन सबको रूट दिया जा रहा है, इनको चलने का रास्ता बताया जा रहा है, इन्हें चलाया जा रहा है, इन्हें दिखाया जा रहा है, और कोई किसी से टकरा नहीं रहा। तो आसमान में और जमीन में, जमीन के ऊपर भी अगर हम गौर करें तो समुद्र को अगर हम देखें तो 75% इस जमीन को उसने डुबाया हुआ है, या 75% पानी है और 25% जमीन है, जो हमारे जो खुश्की है जहां पे इंसान रहता है। और ये जमीन 24,000 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से घूम रही है कमोबेश, यानी अपनी जगह पे भी घूम रही है और कहीं स्पीड से जा भी रही है। ये कैसा निजाम है कि वो पानी उससे हट नहीं रहा है। एक भौरे को अगर हम घूमता हुआ देखें तो उसके ऊपर कोई भी चीज डाली जाएगी तो वो छिटक करके बाहर हो जाएगी, लेकिन हम बहुत सुकून और इत्मीनान से इस पे बैठे हुए, हम लोग नहीं हट रहे यहां से, तो एक अलग बात है, लेकिन पानी को तो हट जाना चाहिए। फिर उसके ऊपर एक लेयर, एक ओजोन परत लगी हुई है, जो सूरज की आने वाली वो रेस, वो तपिश जो हमारे अंदर या हमारी स्किन पर कैंसर पैदा कर सकती है, हमें कई नुकसानात पैदा कर सकती है, इस मखलूक को तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ओजोन की लेयर से उसको ढाक दिया, रोक दिया अल्ट्रावायलेट रेस को। और जमीन के ऊपर पहाड़, ये अगर गड़े हुए ना होते तो जमीन के अंदर बैलेंस नहीं होता। किसने गाड़ दिया? और ऐसा गाड़ दिया कि ये ना जगह से हिल रहा है और ना ही ये गिर रहा है, इतनी आंधी और तूफान होने के बावजूद भी। फिर रेगिस्तान देखें आप, बड़े बड़े रेगिस्तान, इसके ऊपर दरख्त, पेड़ जो ऑक्सीजन को ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ले रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं, खराब हवाओं को ले रहे हैं, साफ हवाएं दे रहे हैं, नबातात उगने वाले जो पौधे हैं, जो फसलें हैं, फिर फल हैं, और फलों के अंदर भी अलग अलग फल में अलग अलग गिजाइयत, अलग अलग विटामिन। अच्छा, ये सारे फल अगर एक जैसे होते तो हम कोई एक फल खा लेते और हमें वो विटामिन नहीं मिल पाते जो हमारी जरूरत के थे। तो हम सभी फल खाएं, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या किया, सब फलों के कलर अलग अलग कर दिया, उसको अट्रैक्ट बना दिया कि उसको देख करके हम ललचते, उसके शेप को, उसके डिजाइन को, उसकी खूबसूरती को। फिर उसकी मिठास अलग अलग, सभी मीठे हैं लेकिन सब अलग अलग, सबके टेस्ट अलग अलग, खुशबुएं अलग अलग, ताकि बंदा इसको अलग अलग समझ करके खा ले। लेकिन असल बात ये नहीं, असल बात तो इसके अंदर जो विटामिन है, जो गजाइयत है, वो इसकी जरूरत है, और ये उसे जब खाएगा जब ये इसको अलग अलग समझे। तो ये फल है। यहाँ पर फिर हैवानात, अलग अलग जानवर, कुछ जानवरों की हम सवारी करते हैं, कुछ जानवरों का हम ऊन और खाने पीने के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं, दूध इस्तेमाल करते हैं, और कुछ हैवानात जंगल की हिफाजत की। फिर नबातात और मुख्तलिफ रंग, रंग तो रंग लेकिन रंग को देखने की सलाहियत। हमारी आंख के पीछे एक पर्दा होता है, आप जानते होंगे, रेटिना। रेटिना में एक पॉइंट होता है जिसको मैक्यूला कहते हैं, वो 1.25 mm का होता है, जहां पर जो भी चीज हम देखते हैं उसकी इमेज बनती है। वो 1.25 mm का जो घेरा है, जो पर्दा है, जो मैक्यूला है, उसके अंदर इस कदर रंगों को देखने की सलाहियत, हजारों रंगों को देख लेता है, परफेक्ट देख लेता है, दूर से देख लेता है, नजदीक से देख लेता है। खुशबुएं, कैसी नाक बनाई अल्लाह सुभान, कई कई खुशबुओं को अलग अलग वो पहचान लेता, और बदबू से अपने आप को इंसान बचा लेता, ये सड़ी हुई चीज है, खराब चीज है, तो कैसी नाक है, ये कैसी आंख है कि दूर से भी देख रही है, नजदीक से भी देख रही है, कलरों को भी पहचान रही, कम रोशनी में भी और ज्यादा रोशनी के अंदर भी खुशबुओं का। फिर इसी तरीके से आवाज, कैसे कान बनाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, कि दूर से भी सुन रहा है, नजदीक से भी सुन रहा है, और ये भी समझ लेता है कि आवाज दूर से आ रही है, ये भी समझ लेता है कि आवाज नजदीक से आ रही है, और आवाज के अंदर भी सुर और ताल अलग अलग आवाजों को, और उससे भी ये लुत्फ अंदोज होता। फिर जुबान एक छोटी सी, उसके अंदर जायके की पहचान, टेस्ट की पहचान, और हजारों टेस्टों को पहचान। सेब भी मीठा है, केला भी मीठा है, लेकिन दोनों के टेस्ट को अलग अलग समझ रहा है। और फिर इसके बाद रात और दिन का इख्तलाफ, कि रात सब कुछ ढांक ले रही है और सुकून और इत्मीनान अता कर, जहनी तौर पर भी आदमी सो रहा है,
क्योंकि वो जान रहा है कि उसका मालिक भी सो रहा है, उसका ग्राहक भी सो रहा है, उसका कून आता है। और फिर दिन बनाया, कभी दिन कम हो रहा है, कभी रात ज्यादा हो रही, कभी रात ज्यादा हो रही, कभी दिन कम हो रहा है। तो ये सारी चीजें किसने पैदा किया, कैसे पैदा हो गई, एक एक चीज के ऊपर वो गौर फिक्र करता है। और जब वो गौर फिक्र करता है तो वो इस नतीजे पर पहुंचता है कि नहीं, ये अपने आप नहीं हो सकता, जरूर इसका कोई खालिक है। और जो खालिक है वो बहुत बड़े इल्म वाला है। और ये स्पेस के अंदर जो चीज उड़ती हुई नजर आ रही है, जिस प्लानिट पर हम बैठे हुए हैं, जिस अर्थ पे, जिस जमीन पे हम बैठे हुए हैं, इससे कोई ड्राइव कर रहा है और हजारों साल से ड्राइव कर रहा है। यानी वो सोया नहीं है, ऊंगा नहीं है। अगर वो ऊंग लेता तो ये कब से जाकर कहीं और टकरा जाता। तो कोई है और उसकी ताकत भी समझ में आ रही है कि वो भूला भी नहीं है। अगर वो भूल जाता तो कई इलाके के लोग मर जाते। वो जान रहा है कि किस इलाके में किस मखलूक को किस चीज की जरूरत, कितने पानी की जरूरत है। एक जंगल में 10 किलोमीटर के एरिया में मई और जून की गर्मी में अचानक बारिश हुई। साइंसदा की एक टीम वहां पे पहुंच गई, साइंटिस्ट, कहा कि यहाँ पानी क्यों गिरा, रिसर्च करके। और बताया उन्होंने कि इस वक्त इस जगह इतना पानी नहीं गिरता तो इतने जानवर मर जाते, इतने पेड़ खराब होते, इतने कीड़े मकोड़े मर जाते। किस कदर खबर है उसको अपनी मखलूक की और मखलूक की जरूरतों की। तो वो अपनी मखलूक को, वो है और कैसा है, वो सुन रहा है, देख रहा है, जान रहा है। वो सोया नहीं है, ऊंग नहीं रहा, वो भूलता नहीं है। बहुत बड़ी ताकत का मालिक है, कोई चीज उसके कंट्रोल से बाहर नहीं। मजाल नहीं कि सूरज दिन रात से पहले आ जाए या रात दिन से पहले जाए, सूरज चांद के करीब चले जाए या जमीन के करीब आ जाए। जो जिस दूरी पर, जिस डिस्टेंस पे, जिस भी अंदाज पे जिसको बनाया गया है, सूरह यासीन में अल्लाह ने फरमाया कि सब एक मुकर्रा अंदाजे के मुताबिक चल रहे हैं। यहाँ अल्लाह फरमाता है, बेशक आसमानों और जमीन की पैदाइश और रात और दिन के इख्तिलाफ में अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं, आयात हैं। तो अल्लाह की पहचान की निशानी, इन चीजों पे जब इंसान ने गौर किया तो उसकी रूह चीख पड़ी कि ये अपने आप नहीं हो सकता। आप अगर हैवानों के ऊपर गौर करें, जानवरों के ऊपर, तो एक ऊंट के ताल्लुक से अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि क्या तुमने ऊंट को नहीं देखा। इसका मतलब हमें ऊंट देखना चाहिए। अल्लाह कहता है क्या देखा नहीं तुमने, देखो किस कदर डिफरेंस है उसका। रेगिस्तान का जहाज, किसी एक भी मखलूक के ऊपर अगर हम बात करें तो पूरी क्लास उसी पे चले जाएगी और हैरान हो जाएगी अकल की कैसा बनाया अल्लाह रब, कोई है इसका बनाने वाला। और जो बनाने वाला है बहुत बड़े इल्म का मालिक, बहुत बड़ी ताकत, बहुत बड़ी कुदरत, बहुत बड़ी शान का वो मालिक। तो जब बंदा अल्लाह की मखलूक के ऊपर गौर करता है तो वो खालिक को पहचान, और जब वो पहचान लेता है तो उसकी कैफियत क्या होती है। अब जो पहचान लेते हैं वो अकलमंदों की, अकल वालों की सिफत आयत में बताई जा रही है। अकल वालों की सिफत क्या है, जो लोग खड़े बैठे और अपने पहलुओं पर अल्लाह को याद करते। इंसान की तीन ही कैफियत होती है, या तो खड़ा होता है, या बैठा है, या सोया हो। और ये तीनों हालत में आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमा वक्त जिक्र में हुआ करते, हमा वक्त जिक्र में हुआ। तो वो खड़े हों, क़याम में हों, रुकू में हों, सजदे में हों, पहलुओं पे हों, हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करते। कैसी मारफत हासिल करते हैं। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तेरी मखलूक पर गौर फिक्र करने की तौफीक अता। आसमानों और जमीन की पैदाइश में सोच विचार करते हैं। अब हमको अल्लाह ने सोचने की तरफ उभारा है। आसमानों और जमीन की पैदाइश में सोच विचार करते हैं। ये है तदब्बुर, कि पहले तो आयत पर तदब्बुर और अब आयत जिसके तरफ इशारा कर रही है उसके ऊपर तदब्बुर, उसके ऊपर रिसर्च, उसके ऊपर गौर फिक्र। और जितना ज्यादा गौर फिक्र होता चला जाएगा, ईमान उतना ही ज्यादा बढ़ता चला जाएगा। चंद अकवाल में आपके सामने पेश कर, इंसान और जानवर में अगर आप गौर करें तो यही गौर फिक्र का फर्क है। वो गौर फिक्र नहीं करता, वो तदब्बुर नहीं कर पाता। नतीजे तक पहुंचने की सलाहियत नहीं दिया अल्लाह ने इंसान को दिया है कि ये सेब ऊपर से नीचे ही क्यों गिरा, उससे क्यों तक वो पहुंच गया। नतीजे की सलाहियत इंसान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। सुफियान इब्ने उयना कहते हैं, गौर फिक्र एक नूर है जो तेरे दिल में रासिख होता है। आमिर बिन कैस कहते हैं, मैंने एक से ज्यादा असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना है कि ईमान की रोशनी गौर फिक्र है। ईमान की रोशनी गौर फिक्र, भाई मखलूक को देख करके ही तो खालिक पर यकीन होगा। और इसलिए तो अल्लाह ने कई आयतों के अंदर आप देखेंगे कि वो मखलूक की तरफ हमारी नजर पहुंचे। मुर्दे से जिंदा को निकाला और जिंदे से मुर्दे को निकाल दिया, कैसे हुआ है? कि एक मुर्दा चीज है, यानी दाना मुर्दा है, उसमें से पौधा जिंदा निकल रहा है। अंडा मुर्दा है लेकिन उसमें से जिंदा बच्चा निकल रहा है, और जिंदे से फिर मुर्दे को पैदा कर रहा है। दाना मुर्दा है, उसके अंदर ग्रोथ नहीं है। तो गौर फिक्र ये रोशनी है ईमान, यानी ईमान बढ़ता है गौर फिक्र से। जो कसरत से गौर फिक्र करेगा वो हकीकत को पालेगा। हकीकत का पा लिया यानी इल्म हासिल हुआ, और जिसे इल्म हासिल हुआ वो अमल भी जरूर करेगा। तो लोगों, गौर फिक्र बुनियाद है अमल की, गौर फिक्र बुनियाद है अमल की। अगर लोग अल्लाह की अजमत में गौर फिक्र करते तो वो गुनाह मासियत ना करते। अगर कोई अल्लाह को पहचान जाए तो अल्लाह की
नाफरमानी वो नहीं कर सकते, अल्लाह को नाराज करने वाले काम वो नहीं कर सकते। एक अरबी का शेर है जिसका तर्जुमा यह है, इंसान को जब गौर फिक्र की सलाहियत नसीब हो जाती है तो उसे हर चीज में इबरत मिल जाती है। वाकई अगर हम गौर फिक्र करें, एक ऊंट के तरफ ही मैं आपका इशारा करूं कि आप उसके ऊपर गौर फिक्र करें कैसे बनाया उसे? और रेगिस्तान के लिए बनाया गया। एक तितली के ऊपर गौर करें कैसे बन गई। एक इल्ली थी और उसने अपने आप को अपने लार से ढाका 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 ढाका, अब वो सूख करके प्यूपा बन गई। अगर उसको तोड़ दें आप तो उसके अंदर से डस्ट निकलेगा, कुछ नहीं। लेकिन जैसी एक खास मौसम उसका आया, उसके अंदर से एक रंग बिरंगी परो वाली तितली निकल, कैसे हो गए? फिर उसे ये भी मालूम है कि उड़ना कैसे है, कोई उसे सिखा नहीं रहा। उसे ये भी मालूम है कौन से फूल का रस चूसना है, क्या उसका गिजा है। अल्लाह, तो इंसान को जब गौर फिक्र की सलाहियत नसीब हो जाती है तो उसे हर चीज से इबरत मिलने लगती है, यानी हर चीज से वो अल्लाह रब्बुल इज्जत तक पहुंचता है। इसके लिए हर चीज में इबरत होती है और हर चीज से वो सबक लेता है, वो सबक लेता। इन 10 आयतों के ताल्लुक से दो हदीस समाप्त फरमा, एक तो बुखारी शरीफ की है और इमाम बुखारी ने दो जगह इस हदीस को लेकर के आए। हदीस से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को नमाज तहज्जुद के लिए बेदार होते यानी उठते तो सूरह आले इमरान की इन आखिर 10 आयतों की तिलावत फरमाया करते थे। इन 10 आयतों की तिलावत रोजाना फरमाया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की मरवी इस हदीस को बयान फरमाया है कि मैंने अपनी खाला यानी मैमुना रज़ियल्लाहु अन्हा, कौन? इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की खाला है हजरत मैमुना रज़ियल्लाहु अन्हा, उम्मेहातुल मोमिनीन के पास एक रात बसर की, यानी एक रात उनके पास ठहरा तो देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब वहां पे रुक करके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की इबादतें, रात की आपकी सुन्नतों को जानने के लिए आपके पास वो ठहरते थे अक्सर व बेशतर जाया कर। यानी जब मैमुना रज़ियल्लाहु अन्हा की बारी हुआ करती थी तो हजरत इब्न अब्बास वहां पर पहुंच जाया करते। और भी कई हदीसें मिलती हैं कि एक तरफ जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू में खड़े होकर के तहज्जुद भी पढ़ा कर। तो मैमुना के पास एक रात बसर की रुका तो देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहले खाना के साथ कुछ देर बातें फरमाई, फिर आप इस्तराहत फरमाने लगे यानी फिर आप आराम फरमाने लगे। जब रात का आखिरी सुलुस हिस्सा हुआ तो आप उठे, यानी आखिरी तिहाई हिस्सा हुआ तो आप उठे, जिसको हम लोग सहरी का वक्त कहते, आसमान की तरफ निगाह उठाई और ये आयत तिलावत फरमाई, इन्ना फी खल्क़ السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات للألباب। फिर आप खड़े हुए, वुजू किया, मिसवाक की और 11 रकातें पढ़ी यानी तहज्जुद पढ़ी। फिर हजरत बिलाल ने अजान दी तो आपने 2 रकातें हल्की पढ़ी, अजान हुई और उसके बाद आपने 2 रकातें हल्की पढ़ी यानी सुन्नत पढ़ी। फिर आप अपने हुजरे से बाहर निकल गए, तशरीफ ले गए और लोगों को सुबह की नमाज पढ़ाई यानी फजर की नमाज पढ़ाई। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 4569 4569 और 4570। एक और हदीस, इब्ने उमर और उबैद बिन उमर, इब्ने उमर यानी उमर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे, इब्ने उमर और उबैद बिन उमर, उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे उबैद हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर। कितने छोटे होंगे? हजरत उमर के भी बेटे हैं और उमर के बेटे, माँ आयशा सिद्दीका के हुजरे में हाजिर हुए और आपके माबैन पर्दा था, यानी इन बच्चों के और माँ आयशा सिद्दीका के दरमियान पर्दा था। आपने फरमाया, उबैद तुम हमसे मिलने के लिए क्यों नहीं आते हो, उबैद तुम हमसे मिलने के लिए क्यों नहीं आते हो? उन्होंने कहा कि किसी शायर से मैंने सुना है कि शायर कहता है वक्फे के बाद मुलाकात करो, इससे मोहब्बत में इजाफा होता। अब ये तो उबैद की बात थी, हजरत उबैद रजी अल्लाह अन्हु। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कि आप ये फरमाएं कि आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा ताज्जुब अंगेज बात कौन सी देखी, मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ऐसी कौन सी बात आपने देखी जो सबसे ज्यादा आपको ताज्जुब अंगेज कर दी, यानी रसूल अल्लाह की किस अमल ने आपको हैरान कर दिया, ताज्जुब में पड़ गई आप उसके अमल को देख। तो आप आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा आप रोने लगी और फरमाने लगी कि आपकी तो हर बात ही ताज्जुब अंगेज थी, आपकी तो हर बात हैरान कर देती। ये आप देखिए तरबियत का अंदाज कैसा था रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और माँ आयशा का भी अंदाज देखिए आप उस हदीस को बताने का कैसा है, कैसे ये लोग दिल से इस्लाम को जीने वाले लोग, और सवाल करने वाले भी ये बच्चे उस दौर में कैसे ज़हीन थे कि हमें तो रसूल अल्लाह की वो बात बताएं जिसने आपको ज्यादा हैरान कर, और आप उस बात को सुन करके रोने लगी और कहती हैं कि आपकी तो हर बात हैरान कर देने वाली थी। फिर आप एक वाकया सुना, आप रात को मेरे पास तशरीफ लाए, यानी जाहिर सी बात है कि आयशा सिद्दीका की बारी थी, तो आप रात को मेरे पास तशरीफ लाए, हत्ता कि आपका जिस्म अतहर
मेरे जिस्म से छूने लगा। फिर आपने फरमाया, मुझे छोड़ दो ताकि मैं अपने रब अज़ व जल की इबादत करूँ। मैंने अर्ज की, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम, मैं आपकी कुर्बत को पसंद करती हूँ और इस बात को भी पसंद करती हूँ कि आप अपने रब ताला की इबादत करें। आप मस्कीज़े की तरफ खड़े हुए, यानी पानी की तरफ, पानी जिस चीज में रहता है मस्कीज़ा, उसके तरफ खड़े हुए, वुजू फरमाया और बहुत ज्यादा पानी इस्तेमाल नहीं किया, मतलब बहुत कम पानी से आपने वुजू फरमाया। फिर खड़े होकर नमाज पढ़ना शुरू कर दिए और रोने लगे, हत्ता कि आपकी आपके आंसुओं से दाढ़ी मुबारक तर हो गई। फिर आप सजदा किए और सजदे में इस कदर रोए कि जमीन तर हो गई। फिर पहलू के बल लेट गए और रोने लगे, हत्ता के बिलाल ने आकर सुबह की अजान शुरू कर दी। हजरत बिलाल रजी अल्लाह उन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्यों रोते हैं? अल्लाह ताला ने तो आपके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए। इस हदीस को आप बार बार पढ़िएगा, हर बार आपको नई बात मिले। मतलब माँ आयशा ने रोते हुए देखा, चलिए समझ में आती है बात कि आप हुजरे के अंदर थी, आपने क्याम को भी देखा, सजदे को भी देखा, और जब आप लेट गए पहलू के बल यानी करवट लेट गए और उस हालत को भी देखा, लेकिन बिलाल ने कैसे देखा? इसका मतलब उस रोने के असरात जो थे वो फजर की नमाज में भी थे, घर से निकलने के बाद भी। तो हजरत बिलाल ने कहा कि या रसूलल्लाह क्यों रोते हैं आप? आपके तो अगले और पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल तुम पर अफसोस है, मैं क्यों ना रोऊं जबकि आज रात मुझ पर यह आयत नाज़िल हुई है, इन्ना फी खल्क़िस समावाती वल अर्द वख्तिलाफिल लैल वद दहार लआयातिल लिउलिल अलबाब। फिर आपने फरमाया, इस बात को नोट कर लें, फिर आपने फरमाया, अफसोस है उस पर जो ये आयत पढ़े फिर इसमें गौर न करे। अफसोस है उस पर जो इस आयत को पढ़े और उस पर गौर न करे। रमजान मुबारक आ रहा है, लोग दो दो चार चार दस दस कुरान पढ़ेंगे, लेकिन अफसोस है उस पर कि वो उस आयत को पढ़े और उस पर गौर फिक्र। गौर कब करेगा? जब उसको समझेगा, अपनी लैंग्वेज में पढ़ेगा, और जब उस पर गौर फिक्र करेगा तो उसमें जो अहकाम है उस पर गौर फिक्र करेगा। और इस आयत में क्या अहकाम है कि जमीन और आसमान के अंदर जो चीजें हैं उस पर गौर करो, देखो कैसे बनाया आसमान को, जमीन को, और जमीन के अंदर ऐसी क्या चीज रखी है कि एक ही सूरज है, एक ही पानी है, और अलग अलग किस्म के इसके अंदर पौधे निकलते हैं, अलग अलग रंगों के, अलग अलग खुशबू के, अलग अलग फल, अलग अलग जायके, अलग अलग डिजाइन, अलग अलग टेस्ट, कैसे हो गए? तो उसके तरफ अल्लाह तो फरमाया, नोट करें, अफसोस है उस पर जो ये आयत पढ़े फिर उसमें गौर फिक्र। सही सिलसिला तो सही, अल्लामा अल्बानी ने इसको अपने सिलसिला तो सही में नकल किया है, हदीस नंबर 68 नंबर, और तफसीर इब्न कसीर ने इस आयत की तफसीर में ये दोनों हदीसें नकल किए, जिल नंबर 1 सफा नंबर 753 और 754। अब आयत पे फिर से गौर, बेशक आसमानों आसमानी का आसमानों, अब ये हमारे इल्म की कमी है कि हम एक आसमान तक भी नहीं पहुंच पाए तो सात आसमान तक कैसे पहुंच। हो सकता है आगे के दौर में अल्लाह रब्बुल इज्जत पहुंचा दे एक आसमान, या उसकी लंबाई और चौड़ाई का कुछ समझ में आ जाए, बहरहाल लेकिन अभी तो कुछ नहीं। तो बेशक आसमानों और जमीन की पैदाइश और रात और दिन के इख्तिलाफ, कैसे हो जाता है कि दिन आ जाता है फिर रात आ जाती है फिर दिन आ जाता है फिर, और वही 24 घंटा, कभी कम नहीं कभी ज्यादा नहीं, दिन कभी कम हो रहा है कभी ज्यादा हो रहा है। तो इसमें अक्लमंदों के लिए निशानियां हैं, यानी एक एक चीज पे गौर करें। और जो लोग खड़े बैठे और अपने पहलुओं पर, तो ये जो लोग हैं अक्लमंद, ये खड़े बैठे और अपने पहलुओं पर लेटे हुए अल्लाह को याद करते, अल्लाह को याद करते, उसके एहसानात को, उसके रहम को, उसके करम को, उसके इनामात को, और इनामात में एक बहुत बड़ा इनाम कि हमें रहमतुल्लिल आलमीन दिया अपने कलाम को समझाने, हमसे कलाम किया, इससे बड़ा हमारे लिए एजाज और इकराम और क्या हो सकता है कि हमारा रब हमसे खिताब करता है, बात करता है। कोई मुल्क का बादशाह अगर आपसे बात करे तो आपकी कलर खड़ी हो जाए, लेकिन मोमिन के लिए तो ये बहुत बड़ी बात है। या अय्यो नास कद जाअकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफाउ लिमा फिस सुदूर हुदा व रहमतुल लिल मोमिनीन कुल बिफज़लिल्लाह, कह दीजिए अल्लाह का फजल है व बिरहमती और उसकी रहमत, फबिज़ालिका फलयफ़रहू, तो तुम्हें चाहिए कि तुम इसे पा करके यफ़रहू, खुश हो जाओ, और तुम जो जमा करते हो उसमें बेहतर जमा करना कुरान का जमा। तो जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों को याद करते हैं, उसके एहसानात को, फिर अपने गुनाहों को भी याद करते हैं कि हमने अल्लाह को नाराज किया, ये काम किया, तो अल्लाह को याद करते हैं पहलुओं पर खड़े बैठे लेटे, और आसमानों और जमीन की पैदाइश में सोच विचार करते, इसको देख करके गुजरते नहीं। इसको देख करके कौन गुजरता है? जो कुफ्र करता है। आगे आयतों में आएगा वो भी। वो कहते हैं, ए हमारे रब, तूने ये सब कुछ बेफायदा पैदा नहीं किया। सूरह सात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि जमीन और आसमान के अंदर जितनी भी चीजें हैं सब मकसद से पैदा है, अल्लाह विदाउट मकसद कोई काम नहीं करता। और ये सारी मखलूक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह बकरा की आयत नंबर 29 के आसपास फरमाया है
कि ये सब कुछ हमने तुम्हारे लिए पैदा किया, यानी एक घास के तिनके से लेकर के बुलंद आसमान तक, एक चींटी से लेकर के हाथी तक, ये सब हमारे लिए पैदा की गई और घूम फिर करके हर चीज इंसान के फायदे के लिए पैदा की गई। इंसान को क्यों पैदा किया? क्या इंसान को ऐसी पैदा किया बेमकसद? नहीं, इसको पैदा करने का मकसद है अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसन अमला। हमने जिंदगी और मौत को पैदा किया इसलिए कि तुम्हें आजमाए, खबरदार हो जाए हम कि हमें आजमाने के लिए पैदा किया गया, टेस्ट के लिए, एग्जाम के लिए हम आए। हम एग्जाम हाल में बैठे हुए, और एग्जाम हाल में बैठा हुआ शख्स गफलत में नहीं बैठता, सोचते हुए वक्त गुजारता नहीं, हो टाइम पास नहीं करता, उसका एक एक लम्हा, एक एक मिनट, एक एक सेकंड चौकन्ना रह करके, होशियार रह करके उसको यूज करता है। तो बंदा कह रहा है कि ये सब तूने बेफायदा नहीं पैदा किया, यानी हमारा मकसद आने का, और हमने मकसद को अगर पूरा न किया तो हमें उसका अंजाम दिया जाएगा, और मकसद को पूरा किया तो उसका भी अंजाम दिया जाएगा, अच्छा या बुरा फल। तो आगे कहता है, तू पाक है परवरदिगार, बस तू हमें आग के अजाब से बचा। यानी जिंदगी का जो मकसद है, हम इसमें कितना खरे उतर रहे, ये परवरदिगार तू हमें आग के अजाब से बचा। हमारे रब, अब गौर करें, हमारे रब बेशक जिसे तू आग में दाखिल कर दे, यकीनन उसे तूने रुस्वा कर दी, और जालिमों का कोई मददगार नहीं, कोई अंसार नहीं। ये है रुसवाई, ये है असल में नाकामयाबी। हम दुनिया में दौलत ना मिलना नाकामयाबी समझ रहे हैं, इज्जत ना मिलना नाकामयाबी समझ रहे हैं, अच्छा घर और अच्छी गाड़ी ना मिलना हम नाकामयाबी समझ रहे हैं, लेकिन ये तो सब खत्म होना है, जैसे भी हो गुजर जाएगी। जैसे हम किसी गाड़ी में सफर कर रहे हैं तो वो सफर तो गुजर ही जाएगा, खत्म हो ही जाएगा, इसी तरीके से ये ख्वाब तो टूट ही जाएगा, ये खेल और तमाशा तो खत्म हो ही जाएगा, असल जो जिंदगी है वो आखिरत की है। तो बंदा क्या कहता है, हमारे रब बेशक जिसे तू आग में दाखिल कर दे, यकीनन उसे तूने रुस्वा कर दिया, ये हो गया तबाह, जलील हो गया, और जालिमों का कोई मददगार नहीं है। ये हमारे परवरदिगार, ये हमारे रब, बेशक हमने एक पुकारने वाले की पुकार को सुना। अब देखें वो अपना वसीला कैसा रहा, ये परवरदिगार हमने एक पुकारने वाले की पुकार को सुना। यह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत दे रहे हैं, एक दाई की आपने आवाज को सुना। ये परवर, यहाँ पे रसालत और तौहीद दोनों के इकरार को आप देखें प्यारे अंदाज में यहाँ बयान किया। ये हमारे रब बेशक हमने एक पुकारने वाले की आवाज को, पुकारने वाले की निदा को सुना, आवाज को सुना। वो ईमान की तरफ बुला रहा था, वो यकीन की तरफ बुला रहा था, विश्वास और आस्था की तरफ बुला रहा, किस चीज की? और ईमान की बुनियाद छह है, वो हम सब जानते हैं, अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, किताबों पर ईमान, नबियों पर ईमान, और आखिरत पर ईमान, अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान। ईमान का मतलब आस्था, यकीन, विश्वास, किस पर? अल्लाह की वहदानियत पर, फरिश्तों पर, किताबों पर, नबियों पर, मरने के बाद की जिंदगी पर, और तकदीर पर, इस पर यकीन, ये बुनियाद है। लेकिन असल ईमान ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की हर बात पर, नबी मुकर्रम की हर बात पर हमें विश्वास, यकीन, आस्था रखना है, यकीन रखना। उसकी बेस जो है वो छह है। तो ईमान की तरफ बुलाता है, और वो ईमान किस चीज के यकीन की तरफ बुलाता है? ये कि अपने रब पर ईमान लाओ। तो वो दाई किसके तरफ बुलाता है? वो दाई ईमान की तरफ बुलाता है, और ईमान किसका? अपने रब पर यकीन की तरफ बुलाता है। कि ये जो 360 तुमने बना रखे हो, हाजत रवा और मुश्किल कुशा, ये नहीं है, तुम्हारा एक है वो रब, वो है खालिक, मालिक और मुदब्बिर, वो रब है तुम्हारा, उसी की इबादत है, और उसी की, उसकी, उसकी जात में कोई उसका शामिल नहीं, तो वो रब की तरफ बुलाता है। अब इसमें एक नुक्ता और कि दाई तौहीद की तरफ बुला रहा है। तो जब भी दाई किसी मधु को बुलाता है, तो मधु के जहन में एक बात चलती है, जिसको दावत देता है उसके दिमाग में एक बात चलती है कि ये अपने मजहब की तरफ बुला, राइट। इसी तरीके से जैसे मैं आपको ये सुना रहा हूँ, तो आपके जहन में एक बात चल रही है कि ये अपने फिरके की तरफ बुला, तो मुसलमान के साथ ये होगा। लेकिन गैर मुसलमान के साथ जब आप उसको दावत देंगे, तो उसके जहन में एक बात चलेगी कि ये अपने, अपने मजहब की तरफ बुला रहा है, अपने माबूद की तरफ बुला रहा है, मेरे माबूद से छुड़वा कर। इस कंफ्यूज को, इस सोच को उसकी खत्म करना है। इस सोच को कैसे खत्म करेंगे? यहाँ अल्लाह सुब्हान तआला फरमाया ये कि अपने रब पर ईमान लाओ। वो क्या कहता? अपने रब पर, यानी तुम्हारा जो रब है तुम उस पर ईमान। और तुम्हारा रब कौन है? वहां पहले पढ़, वो जिसने आसमान और जमीन को बनाया, ये रात और दिन को बनाया, और इसकी चीज पर गौर और फिक्र। तो इसको जब आपने उसे दिखाया है, और फिर आप उससे कहेंगे कि क्या तुम्हारा रब जानवर हो सकता है? क्या तुम्हारा रब सोने वाला, ऊँगने वाला हो सकता है? क्या तुम्हारा रब पेड़ हो सकता है? क्या तुम्हारा रब इंसान हो सकता है? अंदर से उसके बाद नहीं, वो एक है और ये सब नहीं है, ये मखलूक है। तो अब दाई क्या कह रहा है कि मैं अपने किसी माबूद की तरफ देखो नहीं बुला रहा, मैं अपने किसी मजहब की तरफ नहीं बुला रहा। तेरा जो पालनहार है, तेरा जो रब है, तू उसकी इबादत कर। तूने कहा ना कि वो एक है, और तूने कहा ना कि ये पत्थर और पेड़ और इंसान और जानवर नहीं है, वो सोने और ऊँगने वाला और मरने और जीने वाला नहीं हो सकता। तो तेरा जो रब है तू उसके इबादत कर। इससे उसके जहन में बात खत्म होगी कि नहीं, ये अपने किसी माबूद की तरफ नहीं बुला रहा, ये तो वाकई जो मेरा माबूद है, जिसे मैं याद करता हूँ, जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, उसके तरफ बुला रहा है। और यही अंदाज आप सूरह यासीन की दूसरी रुकू में भी देखें कि वो कहता है, मेरी बात तो सुनो कि मैं तुम्हारे रब पर ईमान ला चुका। जब लोग, गांव वाले उस दाई को मारने लगे पत्थरों से,
तो वो कहता है मेरी बात तो सुनो, मैं तुम्हारे पालनहार पर ईमान लाया हूँ। कितनी मोटी बात है कि जो तुम्हारा पालनहार है, जिसने तुमको पैदा किया, तुम जिसने तुम्हें सूरज चांद जमीन और आसमान दिया, मैं उस पर ईमान लाता हूँ, फिर भी तुम मुझे मारते हो। मैं अपने किसी माबूद की तरफ तुम्हें नहीं बुला रहा, क्योंकि जो तुम्हारा पालनहार है वही मेरा भी पालनहार है, और वही सारी कायनात का पालनहार है, वही सारी कायनात को बनाने और पैदा करने वाला। और इसी तरीके से अगर कोई ये समझ रहा है कि ये अपने फिरके की तरफ बुला रहा है, तो आप उसे क्या कहेंगे कि नहीं, मैं अल्लाह के कलाम यानी तेरे रब के कलाम की तरफ तुझे बुला रहा हूँ, और तेरे नबी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ तुझे बुला रहा हूँ। मैं अपनी किसी की बात की तरफ नहीं बुला रहा, मैं तेरे रब के कलाम की तरफ और रसूल तेरे नबी यानी मेरे नबी और हम सब के रब, उस तरह जिस तरह सहाबा इकराम ने अमल किया और जिस तरह सहाबा इकराम ने मोहब्बत की और अमल किया। मैं अपनी कोई दावत लेकर के नहीं आया हूं, ये लिखा हुआ तुम्हारे कलाम में, ये लिखा हुआ तुम्हारे हदीस में, ये है सुन्नत, और ये इस तरह से किया था सहाबा ने। तो उसके दिमाग से वो डाउट खत्म हो जाएगा कि नहीं, मुझे ये कहीं ले जा नहीं रहा है, और ये बात बहुत ज्यादा जहन के अंदर चलती है। तो इसको पहले खत्म करने के लिए ये बात कही गई। तो वो क्या कहता है, मैं ये कि अपने रब पर ईमान लाओ, मतलब वो जो दाई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो क्या कहते हैं, ईमान की दावत लेकर के हमारे पास आए और उन्होंने कहा कि तुम अपने रब पर ईमान लाओ, फिर हमने ईमान ले आए। अब वो कहता है हमें परवरदिगार, हमने ईमान लाए, मतलब उस दाई के ऊपर, उस बुलाने वाले के ऊपर, उस नबी के ऊपर भी हमने ईमान ला लिए, ए रब तू रब है, इस बात पर भी हम ईमान ले आए। अब अपने ईमान की गवाही दे करके फिर मांग, यानी वसीला लगा रहा है अपने ईमान का, ए हमारे रब फिर हमारे गुनाह बख्श दे परवरदिगार, ए हमारे रब हमारे गुनाहों को बख्श दे और हमसे हमारी बुराइयां दूर कर दे। देखिए एक होता है गुनाह, तो गुनाह को तो अल्लाह ही बख्शेगा, और एक होती है बुराई जो हमारी आदत बन गई है, कई बुराइयां कई बार आदत बन जाती, तो उसको निकालने की ताकत हम अल्लाह से मांगे कि अल्लाह उस बुराई को निकाल दे, तस्किया कर दे। जैसे बंदा कहता है ना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना नेकी की ताकत है ना बदी से रुकने की ताकत, इल्ला बिल्लाह मगर जैसे तू तौफीक अता, तो हमसे हमारी बुराई निकाल दे और हमें नेक लोगों के साथ फौत कर। अब इसकी फिक्र पूरी क्या हो गई, खात्मे पर, क्योंकि इंसान की असल जो है वो खात्मा पर। जिंदगी भर वो कैसा भी अमल करता रहा, मरते वक्त वो मोमिन था या नहीं था, रुखसती उसकी किस हालत में हुई, तो जिस हालत में रुखसती हुई है उसी हालत में उसका शुमार किया जाए। तो अब इसको फिक्र है कि मुझे नेक लोगों में कर दे, तो नेक लोगों के साथ जाने की फिक्र किसको होगी, जो नेक लोगों के साथ दुनिया में रहने की फिक्र करे। हमें तो नेक लोगों के साथ दुनिया में रहने की फिक्र, उनके साथ थोड़ी देर बैठना भी हमको टेंशन जैसा, परेशानी जैसा लगता है, उनकी नसीहत और वसीयत तो हमें ऐसा लगता है कोई कोड़े मार रहा है। तो ये कैसे होगा कि हम ये आरज़ू और ख्वाहिश करें कि अल्लाह हमारा शुमार नेक लोगों में, यानी हम मरे तो नेक लोगों में हमारा शुमार करते हैं, हमको नेक लोगों के साथ। गौर करें एक एक आयत एक एक लफ्ज के ऊपर गौर। तो वो क्या कहते हैं, वो अकलमंद जो गौर फिक्र करते हैं जमीन और आसमान के अंदर, वो कहते हैं और हमें नेक लोगों के साथ फौत कर हमारे रब, और हमें वो चीज दे जिसका तूने अपने रसूलों के जरिए से हमसे वादा फरमाया, यानी जन्नत और दुनिया और आखिरत की नेमत अता फरमा, हमें कयामत के दिन रुसवा न कर। क्या फिक्र है इसकी, कयामत के दिन रुसवा न कर। और हमारी क्या फिक्र होती है कि हम दुनिया में रुसवा ना हो, हम दुनिया में दौलत में कम ना हो जाएं, दुनिया में इज्जत में कम ना हो जाए, लोग क्या कहेंगे, कपड़े भी लोगों के हिसाब से, चेहरा भी लोगों के हिसाब से, घर भी लोगों के हिसाब से, चाल ढाल भी लोगों के हिसाब से, लोग नाराज ना हो जाएं, इतना जेवर देना होगा, इतना डीजे होगा और इतना शादी में खर्च होगा और फला होगा और फला, लोग नाराज ना हो जाए। हमारी जिंदगी की फिक्र जो है वो लोगों के ऊपर टिकी। लेकिन ये जो बंदा है जिसने अल्लाह की मार्फत कर लिया, वो क्या कहता है, हमें कयामत के दिन की रुसवाई से बचा। क्यों ऐसा, क्योंकि वो जानता है कि ये दुनिया की रुसवाई जो है ये खेल उठता, ये भी भूल जाएंगे और हम भी भूल जाएंगे और ये सब खत्म हो जाने वाला। असल रुसवाई जो हमेशा हमेशा की रुसवाई है, जहन्नम में एक जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया नहीं, जहन्नम ही जन्नतियों को देखने जाएंगे। अब जहन्नम का अजाब तो इनका कभी हल्का नहीं होगा, ये भी फरमाया अल्लाह ने। तो अल्लाह कादिर है कि उनको अजाब के साथ जन्नत वालों से मुलाकात करवा, और वो कहेंगे कि ए हमारे फला, यानी वो उसको पहचान भी रहे कि ये हमारा फला रिश्तेदार है, हो सकता है कि बाप हो, सकता है बेटा हो सकता है भाई हो सकता है दोस्त हो, तो वो कहेगा कि ये मेरे फला हमारे ऊपर नेमतों में से कुछ हमें दे दे, मतलब थोड़ा सा पानी दे दे, थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा दे दे। तो वो क्या कहेगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहन्नमियों पर जन्नत की नेमतों को हराम कर दी, यह रुसवाई, यह बेइज्जती। जन्नती के पास इस कदर है कि ना वो देख सकता, ना गिन सकता, ना जान सकता, लेकिन उसके बाद भी एक टुकड़ा देने के लिए उसने धुतका कि तू जहन्नमी है, और जहन्नमी के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत की नेमत को हराम कर दी। सिर्फ ऐसे ही नहीं कि हश्र के मैदान में ही रुसवाई होगी जब अमल खोले जाएंगे, जहन्नमी एक जहन्नमी कोलू के बैल की तरह, मतलब हदीस के अल्फाज ही है कि गधे की तरह जो गधा गोल गोल घूमता है चक्की को यानी गेहूं को पीसने के लिए, इस तरह वो अपनी आतों को लेकर के गोल गोल घूम रहा होगा, मतलब जैसी जहन्नम में डाला जाएगा तो उसका पेट फट जाएगा, उसकी अतड़ियां जो है बगड़ जाएंगी,
गिर जाएंगी तो अपनी अतड़ियों को समेटे और पेट के करीब करेगा और गोल गोल दौड़ दौड़ करके घूम रहा होगा और लोग घेर के खड़े हो जाएंगे, कहेंगे क्यों तुम तो वाज़ो नसीहत करते थे, तुम तो नेकी की तरफ बुलाते थे, बुराई से रोकते थे, तुम तो बहुत अच्छे इंसान समझ में आते थे, ये क्या हो गया। वो कहेगा मैं तुम्हें तो बुलाता था लेकिन खुद अपने आप को भूल गया, मैं तुम्हें नेकी की दावत देता था लेकिन खुद अपने आप को भूल गया। ये रुसवाई, और ऐसी कई रुसवाई आप कुरान के अंदर पढ़े। तो वो क्या कहता है, हमें कयामत के दिन की रुसवाई से बचा ले, बेशक तो वादे के खिलाफ वर्जी नहीं कर। तो अपने ईमान का उसने वसीला बनाया और अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये कीमती दुआ की। आखिर आयत को और देख लें, फिर उसके रब ने उनकी दुआ कबूल की, फिर उसके रब ने उसकी दुआ कबूल की कि तुम में से किसी अमल करने वाले का अमल जाया नहीं करूंगा। किसके अमल जाया नहीं करूंगा, पहले ईमान का दावा हो चुका है, ईमान उन्होंने ला लिया, उसका इकरार कर लिया। अल्लाह ने फरमाया कि मैं तुम्हारे अमल को जाया नहीं करूंगा, यानी तौहीद पर उसका अमल जाया नहीं, ख्वाह कोई मर्द हो या औरत। यहाँ पे खातून का जिक्र क्यों आया, शान नुज़ूल तफ़सीर इब्न कसीर जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 755। उम्मे सलमा ने अर्ज की, उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने हिजरत के ज़िम्न में औरतों की कोई जिक्र नहीं फरमाया। अल्लाह ताला ने उस मौके पर इस आयत को नाजिल फरमाई। उम्मे सलमा ने ऐसा क्यों कहा कि औरतों के अज्र के बारे में अल्लाह ने नहीं फरमाया उसकी हिजरत के ताले, क्योंकि इनकी हिजरत बहुत ज्यादा तकलीफ में हुई और दो दो जगह आपने हिजरत की, हफ्शा की तरफ भी हिजरत की और मदीना की तरफ भी। उम्मे सलमा कैसी तकलीफें हुई थी, इसको जानने के लिए आपकी सीरत पढ़े हैं, इल्म ना हो तो इल्म हासिल करें। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया ख्वाह वो मर्द हो या औरत हो, तुम आपस में एक दूसरे के हमजिंस हो, यानी एक ही हमजिंस हो, पर जिन लोगों ने हिजरत की और उन्हें उनके घरों से निकाल दिया गया और उन्हें मेरी राह में तकलीफ दी गई, मतलब दीन पर अमल करने की वजह से उनको तकलीफ पहुंचाई और उन्होंने जिहाद की और वो कत्ल हुए, तो मैं जरूर उनकी बुराइयां उनसे दूर कर दूं और यकीनन यानी उनके गुनाह को दूर कर दूं और यकीनन उन्हें ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहें। जिस रब ने इस दुनिया में नेमतें हमें अता की है वही रब कह रहा है कि मैं इससे ज्यादा नेमतें अता करूंगा। ये अल्लाह के तरफ से सवाब होगा, ये अल्लाह की तरफ से बदला होगा, सवाब होगा और अल्लाह ही के पास बेहतरीन सवाब है, यानी बेहतरीन बदला अल्लाह सुभान व तआला ही के पास। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि खालिक के मालिक जो कुछ भी हमने पढ़ा उसमें हमें मजीद गौर फिक्र करने की तौफीक अता। तो आज के लिए आपका होमवर्क है कि कल मखलूक में से किसी मखलूक पर गौर फिक्र करके आप आएंगे और हमारी क्लास का ये हिस्सा रहेगा कि आप लोग बताएंगे कि हमने किस मखलूक पर गौर किया और उस मखलूक पर गौर करने के बाद हमारी अक्ल हैरान हुई और हमें यकीन हुआ कि नहीं इसका कोई खालिक है और वो खालिक बहुत बड़ी कुदरत ताकत इल्म का मालिक है। वो भूलता नहीं है, वो सोता नहीं है, वो ऊँगता नहीं है और वो इस मखलूक से लापरवाह भी नहीं। तो एक एक किसी एक मखलूक के ऊपर गौर करके आएंगे इंशाअल्लाह ताला। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि खालिक मालिक हमें तू तौफीक अता कि हम तेरी मखलूक को देख करके तेरे पर यकीन हमारा मजबूत हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم आमीन।